कंप्यूटर के सीपीयू में जब भी बीप का साउंड आता है उसके लिए क्या करना है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इसको स्विच ऑन कर लेते हैं। सीपीयू को स्विच ऑन करते ही इसमें आपको थोड़ी देर के बाद बीप का साउंड सुनाई देता होगा। तो सबसे पहले इसको खोल लेते हैं। सीपीयू को खोलने के बाद आपको वापस इसको स्विच ऑन करके देख लेना है। शायद कोई वायर टच हो रहा हो या कुछ आपको ऐसा दिखाई देता हो चीज़ जो इसको टेक्निकली ट्रबल शूट करता हो, वो दूर करना है। इसके बावजूद भी इसमें बीप का साउंड आ रहा है, इसका मतलब इसमें कुछ दूसरी प्रॉब्लम है। तो वापस इसको कनेक्ट करके सिप मॉनिटर के साथ चालू करके देखेंगे। ये दरमियान आपको इसके अंदर लगी हुई रैम को क्लीन करना है और रैम के स्लॉट को क्लीन करना है। दोनों रैम के स्लॉट में बारी बारी लगा के चेक करना है। तो ये सब चीज़ मैंने ऑलरेडी चेक कर ली है। तो मेरे को ऐसा लगा कि इसमें रैम में प्रॉब्लम है, इसके कारण ऐसा हो रहा है। तो सबसे पहले इसके अंदर की रैम को निकाल लेंगे। ये 2 GB DDR2 की रैम है। तो इसकी जगह पे मैं नई रैम को इंसर्ट करके चालू करके आपको दिखाऊंगा। ये रैम शायद मेरे ख्याल से सॉर्टिंग होने की वजह से ख़राब हो गई है। तो ये नई रैम सैमसंग की है 2 GB DDR2। उसको इसके जगह हम लगाएंगे। आप कोई भी स्लॉट में लगा सकते हैं, याद रहे स्लॉट ख़राब नहीं होना चाहिए। ये सैमसंग की 2 GB DDR2 रैम है, इसको हम स्लॉट में लगाएंगे। याद रहे इसमें लगाने में थोड़ी सावधानी बरतनी है, क्योंकि इसमें एक ख़ास बात यह है कि ये रैम कभी भी किसी तरह नहीं लग सकती है। इसके बीच में एक स्लॉट दिया गया होता है। इस स्लॉट में आप ऐसे लगाएंगे, ऊपर से प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक अंदर फिट हो जाएगी। अगर गलत लगेगी तो डैमेज हो जाएगी, इसका पूरा चांस रहेगा। जैसे ही आपने लगाया उसके बाद आपको इसको पावर देना है। पावर देने के बाद आपको सीपीयू को ऑन करना है। जैसे ही सीपीयू को ऑन करेंगे तो ये सीपीयू ऑन हो जाएगा। सीपीयू ऑन होने के बाद बीप का साउंड एकदम चला गया, आप देख सकते हैं। मॉनिटर में थोड़ी देर के बाद आपको बायोस का स्क्रीन दिखाई देगा, इसका मतलब कि ये एकदम ओके हो गया है। ऐसे ही आप अपने कंप्यूटर में ऐसा ट्रबल शूट कर सकते हैं।